हेलो दोस्तों, क्या आपने भी बड़े यूट्यूबर्स की वीडियो में कुछ ऐसे साउंड इफेक्ट सुने हैं? सुना ही होगा भाई। और अगर आपको भी अपनी वीडियो में ये सब साउंड इफेक्ट का यूज करना है तो टेंशन मत लो भाई, मैं इधर हूँ। अगर आप लोग को ये सब साउंड इफेक्ट चाहिए तो कमेंट करो साउंड इफेक्ट। मैं इसके ऊपर पूरी एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें आप लोग को पूरा एक साउंड पैक मिलेगा, वो भी एकदम फ्री।